ओपत के गिनारे खड़े छायादार पावन अशोक वरिक्ष तुम ये क्यों कहते हो कि तुम मेरे चरणों के स्पर्ष की प्रतिक्षा में फुश्पहीन खड़े थी तुम को क्या मालूम की मैं कितनी बार किवल तुम्हारे लिए धूल में मिले हूँ धर्ती में गहरे उतर जड़ों के सहारे तुम्हारे कठोर तने के रेशो में कन्या बन, कोपल बन, सौरब बन, लाली बन, चुपके से सू गई हूँ कि कब मधमास आये और तुम कब मेरे प्रसफूटन से चा जाओ, फिर भी तुम्हें याद नहीं आया, नहीं आया तब तुमको मेरे इंजावक रचित पाओं ने केवली ये स्मरण करा दिया कि मैं तुम्ही में हूँ और तुम्हारे ही रेशे रेशे में सूई होई, और अब समय आ गया कि मैं तुम्हारी नस नस में पंक पसार कर उडूँगी और तुम्हारी डाल डाल में गुच्चे गुच्चे लाल लाल कलिया बन खिलूँगी ओपत के किनारे खड़े छायादार पावन अशोक वरिक्ष तुम ये क्यों कहते हो कि तुम मेरी ही प्रतिक्षा में कितने ही जन्मों से पुष्पहीन खड़े थे